मिट्टी से रिश्ता पैदाइश के रोज से ही जुड़ गया था। एक अनकहा अनजाना सा रिश्ता मेरा संग मिट्टी के रंग थे जिसके अनेक, काला, भूरा, लाल, सफेद। खेलकर मिट्टी के साथ मिट्टी में ही बड़ी मैं हुई। खेलते खेलते चोट जब कभी लगी मुझको, मल लिया घाव पे अपने झट सा। नर्म मुलायम मिट्टी को मैंने, मिट्टी को चखा, मिट्टी को चूमा मैंने। मिट्टी को हर पल हर लम्हा संग अपने जिया मैंने। यकीन था मुझको इस बात का कि मिट्टी से जन्मी हूँ, एक रोज मिट्टी में ही मिल जाऊंगी मैं। पैदाइश के रोज से ही जुड़ गया था एक अनकहा अनजाना सा रिश्ता मेरा संग मिट्टी के। मिट्टी से प्रस्फुटित फूलों को कभी सजदे पे खुदा के चढ़ाया, कभी मज़ारे उल्फत पे सजाया, कभी गजरा बनाकर बालों में गुंथा, कभी माला बनाकर गले में पहना मैंने। मिट्टी से प्रस्फुटित फलों को पकाकर हांडी में मिट्टी की इश्तिहा को अपनी बुझाया मैंने। पीकर ठंडा पानी सुराही का मिट्टी की तिश्नगी को अपनी बुझाया मैंने। पैदाइश के रोज से ही जुड़ गया था एक अनकहा अनजाना सा रिश्ता मेरा संग मिट्टी के। संग मिट्टी के खेलते खेलते कब मैं बड़ी हो गई, कब बचपन की यादों पे गुजरे वक्त की मोटी परत सी चढ़ गई, कब जिम्मेदारियां की बेड़ियां पैरों में मेरे खनकने लगी, पता ही नहीं चला मुझे। फिर एक रोज दफ्तर से घर लौटते वक्त न जाने कुछ बेचैनी हुई दिल में मेरे। अचानक ही बैग से पानी की बोतल निकालकर एक दो दफे धीरे धीरे पानी के कुछ घूंट पिए मैंने, मगर कुछ आराम न मिला। थक हार आखिर सोचा मैंने कि पास के एक पार्क में जाकर कुछ देर बैठ जाऊं। बैठकर पार्क में छुआ जो नरम ठंडी मिट्टी को मैंने, लगा जैसे थके हुए तन को मेरे गोद माँ की मिल गई हो। कुछ देर आंखें मूंद लेटी रही मैं, तब जाकर कहीं बेचैन दिल को मेरे राहत की सांसें आई, साथ ही बचपन की सारी यादें पहली बारिश में खिले पौधे की तरह तरोताजा हो गई। अगले ही पल रखकर हथेली पे मुट्ठी भर मिट्टी को टकटकी लगाकर देखती ही रही मैं। तभी एक आवाज आई, क्या तुम मुझे मेरी पहचान लौटा सकते हो? चौंक सी गई एक पल को तो मैं, फिर सहमे हुए लहजे में मैंने हथेली पे बिखरी मिट्टी से पूछा कि तुम्हें तो सब जानते हैं, पहचानते हैं, फिर किस पहचान की बात कर रही हो तुम? इतना सुनकर हंसते हुए मुझसे बोली वो, तुम नादान हो बहुत। तुम्हें नहीं पता कि सदियों से अपने वजूद को खोते ही तो आ रही हूँ मैं। कभी खिलौना बनी, कभी बनी औजार, कभी घरौंदा बनी, कभी बनी साजो सामान, कभी हांडी बनी, कभी बनी थाल। फिर तो शायद तुम इस बात से भी वाकिफ नहीं होगी कि सदियों से पैरों तले तुम सब बेरहमों की तरह कुचलते आ रहे हो मुझे। अनगिनत बार गोले बारूद से वार किए हैं तुमने मुझ पर, न जाने कितने घाव हैं जिस्म पे मेरे, जिनसे आज भी रिस रहा है लहू। कितना दर्द सहा है मैंने चुपचाप अकेले ही, मगर कभी किसी ने ये जानने की जहमत नहीं उठाई कि मुझे भी तो तकलीफ होती होगी ना, चीख मेरी भी तो निकलती होगी ना, नैनों से अश्क मेरे भी तो बहते होंगे ना। न जाने कितनी अग्नि परीक्षाएं अब तलक दे चुकी हूँ मैं। कभी चूल्हा बनकर जली, कभी भट्टी की आग में जली हूँ मैं। मैली हो चुकी हूँ मैं झूठन से तुम सबकी, अपने सारे रंग, अपनी चमक और अपना सब कुछ खो चुकी हूँ मैं। अब तो बरसात भी इतनी नहीं होती कि मैं खुद को साफ कर सकूं। तुम खुद को रिश्तेदार कहती हो ना मेरा। अगर ऐसा ही मानते हो तो बताओ, क्या तुम वापस लौटा पाओगे मुझे पहचान मेरी? क्या तुम वापस लौटा पाओगे मुझे मासूमियत मेरी? न जाने कब तक चलती रही ये गुफ्तगू मेरे और मिट्टी के बीच। जब जेब से अपना फोन निकालकर वक्त देखा मैंने तो हैरान ही रह गई मैं। रात के 1 बज चुके थे। भुला चुकी थी मैं अपनी सारी बेचैनियां, सिवाय इस बेचैनी के कि क्या मैं कभी दे पाऊंगी उन सारे सवालों के जवाब जो कुछ देर पहले मेरी मिट्टी ने पूछे थे मुझसे। हो गई जाने अनजाने खता जो मुझसे,
क्या उस खता के लिए मिट्टी से क्षमा मांग पाऊंगी मैं? आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और ऐसी ही प्यारी कहानियां सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल से जुड़े और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।